नमस्कार। पहाड़ की आवाज़ से सुचित्रा। ये सावन का महीना है। सावन महीने का जो पहला सोमवार है बड़ा शुभ माना जाता है। और सावन के महीने सभी सोमवार जो होते हैं बड़े शुभ माने जाते हैं। और शिव जी, भगवान शिव जी को यहाँ पे लोग दर्शन करने आते हैं, पूजा करने आते हैं। शिव पार्वती कहते हैं कि शिव पार्वती इस महीने बड़े खुश रहते हैं और अपने भक्तों पे निछावर रहते हैं। और भक्ति भी शिव पार्वती भक्ति में काफ़ी निछावर है। और ये देखिए यहाँ भक्तगण आए हुए हैं। यहाँ देखिए ये विकास नगर डॉक्टर गंजपुर नंबर 1 का मंदिर है। ये देखिए काफ़ी भीड़ है, आपको हम दिखाते हैं। यहाँ पे एक आंटी जी थी जो पुजारन थी, लेकिन अब हमारे बीच नहीं है। लेकिन उनकी यादगार में यह मंदिर, उन्होंने जो है मंदिर बनवाया है। काफ़ी पूजा पाठ वाली थी। अब देखिए मंदिर में ही उनकी यादें रह गई। आपको हम अभी यहाँ से फिर दिखाते हैं। देखिए कैसे लंबी कतार में है पूजा करने के लिए भक्त। कहते हैं भोले तो भोले हैं, सबकी इच्छा पूर्ण करते हैं।